बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माई चैनल। तो दोस्तों, आज मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने अपने घर में ऑस्ट्रेलियन बर्ड्स रखे हुए हैं, ऑस्ट्रेलियन पैरट्स, जो कि ये 4 हैं और इनमें 3 मादा और 1 नर है। डिफरेंट कलर के हैं, एक जो है येलो है, एक वाइट है, पिंक है और ग्रीन है। आप देख सकते हैं कितने प्यारे लग रहे हैं। ये मेरा शुरू से ही शौक़ था। ये इनकी कैल्शियम है, इनके साथ ये अंडे ज़्यादा देते हैं और अभी 2 बच्चे इन्होंने दिए भी हुए हैं ये मटके में। दोस्तों, आपको भी अगर शौक़ है तो आप भी ज़रूर घर में रखें। आखिर में मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो, मेरी वीडियो को लाइक कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू सो मच आपका। अल्लाह हाफ़िज़।